आज मैं आपके छोटे बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा सा हैक लेके आई हूँ। अगर आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है और वो विक्स को लगाना नहीं मांगते, तो आप सबसे अच्छा उपाय है कि आप मोम को गर्म कर लीजिए और उसके बाद उसे में से जो भी धागे हैं उसको बाहर निकाल के एक शीशे के कप में सारा डाल दीजिए, जो भी मोम पिघला दिया। उसके बाद उसमें विक्स डाल के उसको अच्छे से मिला के उसमें एक धागे को डाल के फ्रिज में रख दीजिए। जब अच्छे से सेट हो जाए फिर उसको बाहर निकाल लीजिए और रात को बच्चे के रूम में जला दीजिए, जिसकी वजह से वो विक्स की खुशबू उसके अंदर जाएगी और लोगों को कफ में बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगी। अगर हैक अच्छा लगा तो